दोस्तों नमस्कार। मैं अरुण कुमार प्रजापति आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर उपचार और प्रशिक्षण के दुकानी से आज मैं आप सभी को सूखी खांसी का ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ। ठीक है, उसके लिए हमें क्या चाहिए होता है, राइट हैंड का स्मॉल फिंगर चाहिए होता है। ये स्मॉल फिंगर, इसमें हमारे 4 पॉइंट हैं। मैंने देखिए 4 पॉइंट पे सिलेक्ट किए सूखी खांसी के अकॉर्डिंग। आप सभी देख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। मैं थोड़ा सा लापरवाही से देखता हूँ कि आपको दिखाई ना दे। तो दोस्तों ये 4 पॉइंट हैं। इन 4 पॉइंट में हम या तो मेथी के दाने बांधते हैं या मैग्नेट बांधते हैं। आज तक आप हमारे बहुत सारे वीडियोज हमारे देख चुके हैं और कभी हम लेके आते हैं कि मैग्नेट के माध्यम से लगाएंगे या मेथी के दाने से। ये 2 ही माध्यम है हमारे पास कि हम 2 ही माध्यम से आपको ये ट्रीटमेंट बताएंगे। सूखी खांसी जिसमें कि पूरे फेफड़े हिल जाते हैं खांसने में, लंग्स में हमारे क्या है कि कफ की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में हो जाती है। तो ये सूखी खांसी के पॉइंट मैंने अभी आपको दिखाए हैं। इनके लिए आपको मैंने एक चीज़ और बताई थी कि जो ये मेथी के दाने हैं हमारे, ये इस तरह से हम लगा लेते हैं टिप पर छोटे छोटे। और ये जो मैंने पॉइंट आपको शो किए हैं, इनमें हम यहाँ पर ये मैग्नेट हम अप्लाई कर देते हैं। ये देखिए, ये राइट हैंड का स्मॉल फिंगर है दोस्तों, परेशान मत होइएगा। ठीक है, इस तरीके से हम इनको बांध देंगे और धीरे धीरे इन सभी पॉइंट्स को हम प्रेशर देते रहेंगे। जब हम इसका प्रेशर देते रहते हैं तो हमारी खांसी भी ठीक हो जाती है और हमें बेटर फील होने लगता है। तो थैंक यू दोस्तों। अगले वीडियो में आपको फिर नया कुछ लेके आते हैं और हमारे फेसबुक को भी आप वॉच करते रहिए, क्योंकि अब कुछ वीडियो फेसबुक में भी हमारे आने वाले हैं बहुत जल्दी। रिसेंटली कि आपको कैसे कैसे ट्रीटमेंट अपना करना है। थैंक यू।